दोस्तों, आप सभी को राम राम। आप सभी का स्वागत है अपने हरियाणा चैनल पर। आज मैं आप सभी को उत्तर की चिड़ियाघर में अंदर Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. बाहर से कुछ इस प्रकार दिखाई देता है चिड़ियाघर। अंदर जाकर देखते हैं क्या है चिड़ियाघर में। साइड में यहाँ पर बच्चे रेलगाड़ी में जो थे वो यहाँ पर झूला वगैरह वो नए पार्क में साइड में बाहर से इस प्रकार दिखाई दे रहा है चिड़ियाघर। ये बाहर का व्यू इस प्रकार दिखाई देता है चिड़ियाघर का। और ये ये टिकट काउंटर यहाँ से टिकट मिलती है। ये यहाँ पे टिकट काउंटर के बाद यहाँ से एंट्री करते हैं। देखें क्या क्या मिलता है आज इस चिड़ियाघर के अंदर। बहुत थोड़ा इसमें बहुत ज़्यादा जान तक और चलो आगे चलकर देखेंगे क्या क्या दिखाई देगा। आगे इस जाल के अंदर रोड दिखाई दे रहे हैं। देखो इस जाल काफ़ी बड़े बड़े सबसे ज़्यादा बड़ा अंडा ही निकालते हैं। दो शुतुरमुर्ग तीन है यहाँ पे, एक काफ़ी बड़ा है। ये देखो सबसे ज़्यादा बड़े पक्षी शुतुरमुर्ग तीन सामने बैठे दिखाई दे रहे हैं, तीनों के तीनों। चलो अब आगे चलते हैं, आगे क्या क्या और मिलेगा देखते हैं कौन से जानवर हो रहे हैं यहाँ पे। इस दूसरे वाले पिंजरे में हिरण दिखाई दे रहे हैं। वो देखो हिरण बारहसिंगा, आपको पास ले जाकर दिखाऊंगा बारहसिंगा को। ये देखो हिरण का बच्चा, ये देख छोटा हिरण का बच्चा। और दो ये घूमते हुए, एक वो पेड़ के नीचे खड़ा है। और यहाँ पर कुछ वाइट हिरण भी दिखाई दे रहे हैं। इन सफ़ेद हिरणों को आगे दिखाऊंगा मैं। यहाँ पर तो काफ़ी सारे हिरण हैं। ये देखो वे बैठे छाँव में पेड़ की। और कुछ ये देखो सफ़ेद हिरण, सफ़ेद हिरण ये चारा खा रहे हैं मुर्गी का। ये देखो कुछ वहाँ पर पेड़ों के नीचे बैठे हैं और कुछ घूम रहे इधर उधर। यहाँ पर बच्चे चारा खाते हुए। आजकल हरियाणा में बारिश भी हो रही है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। गर्मी में बुरा हाल हो जाता है। अगले वाले पिंजरे में दिखाऊंगा क्या है, देखना। ये चीते का है, पर चीते तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है इस पिंजरे के अंदर, दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आता। देखो बहुत सारे लोग चिड़ियाघर को देखने आए हुए हैं, इतनी गर्मी होने के बावजूद भी। ये देखो पीछे इस पिंजरे में टाइगर है। टाइगर नहीं, इसको क्या बोलते थे, ब्लैकबर्ड। इस चिड़ियाघर में मगरमच्छ भी बताएगा। चलो देखते हैं आगे मगरमच्छ भी मिलते हैं। देखो ये बंदर पिंजरे में आराम फरमाते हुए लास्ट में दिखाई दे रहा है वहाँ पर।
लकड़ी के उसके पास के बोर्ड पर कुछ लिखा हुआ है, एशियन पल्लम साइट। देखो बंदर कहाँ पर बैठा है। पिंजरे में भी कुछ लंगर बंदर घूमते हुए दिखाई दे। ये देखो ब्लैक मुंह के मन बंदर, लंगूर बंदर। इसमें कुछ बत्तखे हैं, इस पिंजरे में तोते दिखाई दे रहे हैं। इसमें कुछ और पक्षी लोग रख रखे हैं यहाँ पर लोग। पीछे दिखाई दे रहा होगा आपको उल्लू, ये देखो उल्लू। इसमें बहुत सारी रंग की चिड़िया हैं, रंग बिरंगी। देखो कोकिल, कपूट चिड़ी। आप सभी सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में कृपया ध्यान से रहे। ये देखो आगे मगरमच्छ, क्रोकोडाइल। ये क्रोकोडाइल, आगे उस तालाब में क्रोकोडाइल है। ये कुछ सावधानियां इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है, चेतावनी। देखो दीवार कूद के अंदर जाना सख्त मना है। चलो देखते हैं इसके अंदर मगरमच्छ दिखाई देगा या नहीं। देखो कुछ पिंजरे के बाहर का नज़ारा, ये जंगल टाइप दिखाई दे रहा है। साइड में चिड़ियाघर के अंदर एकदम जंगल हो रखा है। मगरमच्छ तो कहीं दिखाई दिया नहीं इसमें। मगरमच्छ तो कहीं दिखाई दिया नहीं तालाब में। चारों तरफ देख रहे हैं, गर्मी आज बहुत ज़्यादा है। व्लॉग बनाना काफ़ी मुश्किल हो रहा है इस गर्मी में। वो पेड़ पर मोर भी बैठा हुआ चिड़ियाघर के अंदर, वगैरह किसी पिंजरे के उस पेड़ पर दिखाई दे रहा होगा। ये कहीं और पिंजरा पर, ये तो दोस्तों खाली दिखाई दे रहा है, इसमें तो कुछ है ही नहीं। पता नहीं क्या पता, हाँ अंदर है तो कुछ, वो गर्मी में बाहर नहीं आ रहा। अपने गुफा के अंदर ही वहाँ पे बैठा दिखाई दे रहा होगा आपको। ये देखो दिखाई दिया होगा इसके अंदर। ये भी लगभग खाली ही दिखाई दे रहा है, इसमें भी कुछ भी नज़र नहीं आ रहा अंदर। गर्मी के कारण जानवर अंधे चले गए लगता है। गर्मी भी कुछ ज़्यादा ही है आज। इसके अंदर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। ये लेबर आज आराम करते हुए दोपहर को। ये पिंजरा बाघ सागर और बाघिन सागर आशा का। ये हरियाणा सरकार की गाड़ी जर्जर हालत में आती है। प्यास लग गई, पानी पी लेते हैं। ये गधे का स्टेचू बनाया हुआ है यहाँ पे। इस पिंजरे में कुछ बत्तखें दिखाई दे रही है। देखो छोटी बड़ी बत्तखें। देखो शुतुरमुर्ग खड़ा होने के बाद कितना बड़ा दिखाई दे रहा है।
काफ़ी बड़ा पक्षी है ये। लास्ट तक चिड़ियाघर का व्यू देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इसी प्रकार नए नए मेरे ब्लॉग देखते रहिए। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।